हेलो मिस रूपवंती, प्लीज पिकअप द कॉल। रूपवंती जी, कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं। आपके चाहने वाला का कॉल आया है। कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कीजिए। प्लीज पिकअप द कॉल रूपवंती जी। मिस रूपवंती, आप किस काम में व्यस्त हैं? कृपया फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं जी। आप जहाँ भी हैं कृपया फ़ोन उठा लीजिए, नहीं तो कॉल कट जाएगी। प्लीज़ रिसीव द कॉल।